लो जी समान भैया है ताड़ी मशीन जे स्टैंड खोलो थलरा इधरों दरवाज़ा खोलो है भी लो जी है मशीन दियाँ 15 डाइयाँ ठीक है। है जी मोटर टैंकी इत्थे तेल पेगा। लो जी स्टैंड बंद करो। लो जी वो साइड वाली मशीन चला के वहाओ पाइप छिलन वाली है एक पौनी का सैज है अद्धी का सैज है 3 इंची का है 1.25 का 4 सैज के पैप है छिलेगी। लो जी इन्हूं बंद करो मशीन स्टार्ट करो। ए खिच पई है दसो जी डाई बदलने वास्ते खिच डाई चेंज करना इत्थों डाई चेंज होंदी है। मशीन खोलो जी लो जी बंद करो जी मशीन। ਇਹਦਾ वोल्ट मीटर है एम्पेयर मीटर है प्रेशर गेज है 6000 PSI तक ठीक है जी। इत्थों मशीन ऑन ऑफ होंदी है इत्थों साइड वाली मोटर ऑन ऑफ होंदी है। मशीन जी बंद हो रही है ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ इस टाइम कोई डाई भी नहीं लगी जी। जो मशीन डाइयां आपस च टच हो जांदियां क्लोज हो जांदियां प्रैशर वाली सूई हिलदी है ठीक है। ठीक है जी यह ताड़ी मुकम्मल मशीन बिल्कुल रेडी है ठीक है। यह जिहड़ियां ने ना तीनों चीज़ां असीं इहदी बैक साइड ते रख दिंदे हैं ठीक है जी। ਇਹਦਾ ਇੱਥੇ मोटर लगी है ना ਇਹਦੀ ऐसी ਇੱਥੇ रख ਦਿੱਤੀਆਂ ਜੇ तीनों ठीक है जी। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ मशीन ਹੁਣ मुकम्मल जी ओके बॉस। ਇਹ देख लो और भी मशीनां बनदियां ने ਇੱਥੇ।